दस्तक सर्दियों की, सुबह शाम की ठंडक और मौसम की एलर्जी, ढेर सारी छींके, नाक बहना, आंख से पानी, खांसी और सांस का फूलना। दे राहत इन सब से नेचुरल हर्ब्स पर की गई रिसर्च से बना कफ सिरप SR3, तुलसी, दालचीनी, पिपली, कंठकारी से बना दादी का नुस्खा और उस पर साइंटिफिक रिसर्च की मोहर लगी है। इससे न सुस्ती, न मुंह का सूखापन और ना कोई साइड इफेक्ट। इस बार लीजिए SR3, रहिए खांसी फ्री।